दिन बाद एक वीडियो डाल रहा हूँ। जो इंडस्ट्रियल डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड होता है, चलती वाला बोर्ड, उसको बना रहा हूँ 3 फेज का। ये देखो बोर्ड, अभी इसको बनाऊंगा सब सॉकेट वगैरह ये सब लगा के। तो बोर्ड फिटिंग कर दिया गया है। अभी देखिए ये 3 फेज का है और ये एक तो सिंगल फेज का फिर बनेगा। ये 3 फेज है, 3 फेज और आरसी भी दिया हुआ है ताकि शॉर्ट सर्किट व कोई शॉक लगने से ट्रिप हो जाने का। तो दोस्तों इसको कनेक्शन भी कर दिए हैं। ये देखिए कनेक्शन भी हो गया है। दोस्तों जो इंडस्ट्रियल बोर्ड बना रहा था उसी का भी टेस्ट करके मैं दिखाऊंगा। इधर अभी साइड में लगा दिया गया है, ये अभी चालू अवस्था में चल रहा है, चलती है अभी। ये देखिए जो बोर्ड फिर बाद में मेंशन करके सिंगल फेज का को टॉप लगाया गया है। ये देखिए ये वाला है सिंगल फेज, ये सिंगल फेज सिलेंडर चल रहा है, इसमें वोल्टेज मशीन चल रहा है। ये देखिए इसको फिटिंग करके मैं दिखाऊंगा। ये टेस्ट बताऊंगा, गिर गया ना, और इसको ऑन करेंगे तो देखिए टेस्ट करके बताते हैं। गिर गया, ये ओके हो गया है, ये अभी चालू में है, चल रहा है। ठीक है दोस्तों, ये मेरा इधर डिस्ट्रीब्यूशन जो बूट है वहीं पर लगाया गया है। ठीक है, इन सब के लिए वेल्डिंग मशीन वगैरह सब कुछ चल रहा है। तो दोस्तों देखते रहिए बिल्कुल इलेक्ट्रिकल कमेंट लाइक जरूर कीजिए, सब्सक्राइब जरूर कीजिए। नए नए वीडियो आते रहेगा।